ये हमने पूरी आपकी स्पाइन एडजस्ट की है। हाँ। तो देखने कुछ ऐसा दर्द कम हुआ, पेन कम हुआ? हाँ, दर्द पेन कम हिला हुआ। डुला के देख। ये जम्मू कश्मीर से हमारी वीडियो देख के आई यूट्यूब से, और उसके बाद में इनके L45B मतलब क्या नाम में उसमें खिंचाव आया है। L45 में भी L45B इनकी दबी हुई है, और MRI में L45B, और लेटेस्ट इनका पिछले महीने का मतलब क्या नाम है MRI है। तो हाँ, आपकी जो ये डिस्क दबी हुई है L45, ये बिल्कुल आपको सही हो जाएगी, बिल्कुल फर्स्ट क्लास हो जाएगी। ठीक है, ये आपको सही होंगी। जो आपके ये खिंचाव आ रहा है, खिंचाव वगैरह सब खत्म हो जाएगा। ठीक है, हाँ। हाँ, इनकी साइड का नर्व दबी हुई है। L45 थोड़े से दर्द तो इनके पहले से ही दर्द ये और फिर बॉडी को रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स, बॉडी को रिलैक्स। ये L45 सबको एडजस्ट करते हैं।